जब बसंत की परी पहली बार उस अजीब सी कली से मिली तो उसका चेहरा देखकर वह घबरा गई। तभी एक तितली उसके चेहरे से उड़ गई और असली सच्चाई सामने आई। वह कोई बदसूरत जीव नहीं बल्कि खिलने का इंतजार करती एक नन्ही सी फूल की कली थी। बसंत ने सोचा कि वह जल्दी से जल्दी खिल जाए। उसने ढेर सारी तितलियों को बुलाया जो हर सुबह ओस की बूंदें लाकर उस कली को सींचने लगी। लेकिन बसंत को फिर भी लगा कि यह काफी नहीं है। उसने अपनी जादुई सांस से कली पर बसंती शक्ति बरसाई। देखते ही देखते वह कली एक बेहद खूबसूरत फूल बन गई। उसकी सुंदरता देखकर बसंत खुद भी कुछ पल के लिए खो गई। दोनों शर्माकर अपनी नजरें फेर लेती हैं, लेकिन उसी दिन उनके दिलों में प्यार का एक छोटा सा बीज अंकुरित हो जाता है। इसके बाद बसंत हर दिन फूल के साथ रहने लगी। दोनों तारों भरी रातें देखती, तितलियों के साथ खेलती और धीरे धीरे एक दूसरे के और करीब आती गईं। लेकिन मौसम कभी नहीं रुकते। बसंत के जाने का समय आ गया। विदा होने से पहले उसने एक छोटी तितली फूल को दी और कहा, जब तक यह तुम्हारे पास रहेगी मेरा प्यार भी तुम्हारे साथ रहेगा। बसंत चली गई और उसकी जगह तपती हुई गर्मी आ गई। गर्मी ताकतवर थी। वह कभी बारिश करा देती तो कभी तेज धूप निकाल देती। उसने फूल से वादा किया कि वह उसकी रक्षा करेगी, लेकिन फूल के दिल में सिर्फ बसंत की याद थी। वह अपनी तितली को सीने से लगाकर उसी का इंतजार करती रही। फिर शरद ऋतु आई। उसने पेड़ों से पत्ते गिरा दिए और फूल की जीवन शक्ति भी धीरे धीरे छीनने लगी। फूल रोकर बोली, मुझे मत ले जाओ, मैं अभी अपनी बसंत से दोबारा मिलना चाहती हूँ। लेकिन शरद किसी पर दया नहीं करती। वह अपना काम करके आगे बढ़ गई। इसके बाद कठोर सर्दी आई। चारों ओर बर्फ जम गई। फूल ठंड से कांपने लगी, लेकिन उसने अपनी तितली को सीने से लगाए रखा। वह खुद से कहती रही, बस थोड़ा और, बसंत आने ही वाली है। मगर आखिरकार उसकी ताकत जवाब दे गई। उसने आखिरी बार तितली को देखा, आंखें बंद की और हमेशा के लिए सो गई। कई महीनों बाद फिर से बसंत लौट आई। वह दौड़ती हुई उसी मैदान में पहुंची, लेकिन वहां उसका प्यारा फूल बर्फ में जमी हुई एक निर्जीव कली बन चुका था। कांपते हाथों से उसने फूल को अपनी बाहों में भर लिया। उसकी आंखों से जैसे ही एक आंसू गिरा, फूल हवा में बिखर गया। बसंत बहुत देर से पहुंची थी। फूल तो चला गया, लेकिन उसकी दी हुई तितली हमेशा बसंत के पास रह गई। मौसमों का यह अंतहीन चक्र उसके शरीर को बदलता रहा, मगर फूल के लिए उसके प्रेम को कभी मिटा नहीं सका।